मैं रोटी हूँ रे, जल्दी सख्त हो जाऊं तो घबराना मत। आटे में 1 चम्मच दही मिला दे, घंटों भर चलूंगा रे। छुरे, सब्जी में ज्यादा पड़ जाऊं तो घबराना मत, पानी मिलाने से स्वाद फीका हो जाएगा। 1 चम्मच दूध या दही मिला देना। मैं हल्दी हूँ रे, सब्जी में कड़वी लग जाऊं तो धनिया डाल देना, स्वाद एकदम बैलेंस रे। सलाद हूँ रे, जल्दी बासी लगू तो फेंक मत देना, ऊपर से थोड़ा सा नींबू रस निचोड़ 1 घंटे चलूंगा रे। वायरल होने के लिए नहीं, जानकारी के लिए बोलते हैं। फैक्ट जोनल को सब्सक्राइब कर, आगे वीडियो भेज रे।